हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज हम सेट करने वाले हैं स्प्लेंडर प्लस का टैपेड वॉल वॉल टैपेड क्लियरेंस। और उसके लिए हमें ये जो साइड पैनल है पावर स्टार्ट वाला वो खोलना पड़ेगा। सॉरी गाइस, ये गाड़ी बहुत गंदी है, धोई नहीं है, इसलिए इसकी सर्विसिंग के बाद धोने वाले हैं। और इसके लिए ये देखिए, यहाँ पे एक बोल्ट है, ये बोल्ट, और अंदर 2 बोल्ट है, वो आपको खोलने पड़ेंगे। 3 बोल्ट। ये जो डपला है वो बाहर निकल जाएगा, डपला या टूल किट वगैरह जो भी है वो टूल किट का डपला बॉक्स। और इसके लिए ये देखिए, इसके लिए नहीं, ये खोलना पड़ेगा क्योंकि बाहर निकालने के लिए। तो अभी खोल देते हैं। देखिए, स्क्रू ड्राइवर की मदद से खुल जाएगा। यहाँ पे इसको संभाल के रख देते हैं और ये स्क्रू भी संभाल के रख दीजिए। और ये देखिए, यहाँ से आपको दिखाने की कोशिश करूँगा, वहाँ पे अंदर 2 बोल्ट लगे। यहाँ से नहीं खोल सकते, उधर के साइड 2 बोल्ट है। यहाँ पे जो नट है पीछे वो वेल्डिंग किए हुए, चूड़ी बनाई हुई है। ये देखिए, दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, कैमरा नहीं जा रहा है। ये देखिए, वहाँ पे 2 वेल्डिंग किए हुए, तो ये आपको खोलने पड़ेंगे। उसके बाद ये जो डपला है टूल किट टूल बॉक्स वो बाहर निकल जाएगा। तो ये देखिए, मैंने ये खोल दिया है और आपको दिखा देता हूँ कहाँ पे वो जो बोल्ट है वो टाइट होते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे ये साफ जगह आपको दिख रही होंगी। एक मिनट फोकस करके, ये देखिए, ये 2 जगह साफ जगह, ये 1 और 2 जगह साफ है। यहाँ पे 2 बोल्ट टाइट होते हैं और एक साइड वाला। 3 बोल्ट खोलने के बाद ये पूरा बॉक्स बाहर निकल जाएगा, टूल बॉक्स। ये देखिए, यहाँ पे ऐसे ये टाइट होते हैं। ये बॉक्स निकालने के बाद ऐसा लगता है कि स्प्लेंडर डाइटिंग पे है और पतली हो गई बेचारी। और ये देखिए, ये भी आपको खोलना पड़ेगा। लेग गार्ड में खोलने की ज़रूरत नहीं है, पर खोल रहा हूँ वीडियो बना मतलब दिखाने के लिए। वैसे लेग गार्ड खोलने की ज़रूरत नहीं, ये बोल्ट खोल देंगे तो लेग गार्ड निकल जाएगा। 12 नंबर की बोल्ट है। तो ये देखिए, पूरा लेग गार्ड खोल दिया। इसके बाद हम स्पार्क प्लग खोलेंगे। कैप निकालने के बाद स्पार्क प्लग निकाल दिया है, पहले ही लूज़ कर लिया था मैंने क्योंकि एक हाथ से नहीं होता है इसलिए। और ये अभी 17 नंबर का जो रिंग पाना है वो, उससे मैंने ये इनटेक वाला लूज़ कर लिया है। और ऐसा कुछ दिखता है ये कवर। अच्छे से आप मन भर के देख लीजिए। और ऐसे ही नीचे का खोलने वाला हूँ मैं, पर नहीं खुला मेरे से क्योंकि कैमरा भी था, इसलिए। एक कैमरे वाला पकड़ने वाला था, तभी भी कैमरे के सामने ये जो रिंग पाना है बहुत शर्माता है, इसीलिए कैमरा बंद करने के बाद ही खोलना पड़ता है। ये देखिए, ये लूज़ हो गया है। उसके बाद ये पूरा खोल लेना है। और ये देखिए, इसमें निकला है चुटकी भर ऑयल। और चुटकी भर ऑयल की कीमत तुम क्या जानो दर्शक बाबू। तो ये ऑयल आपको संभाल के रख लेना है अगर आपको रिंग वगैरह को लगाना है तो। वरना आप वो जो जहाँ से ऑयल लगती है डिप स्टिक का जो पॉइंट है वहाँ से आप ऑयल वापस इंजन में डाल सकते हो। तो दोनों टैपेट, मेरी मम्मी आ गई थी इसलिए रुकना पड़ा। तो ये देखिए, दोनों टैपेट लूज़ कर लेना है। मतलब लूज़ नहीं, ये दोनों टैपेट लूज़ रहने चाहिए। साइड पे आपको चेक कर लेनी है। मतलब आपका जो पिस्टन है वो टॉप डेड सेंटर पे, टॉप डेड सेंटर मतलब कंप्रेशन स्ट्रोक पे है। और अगर आपको ये कुछ नहीं पता होगा तो आप टैपेट मत सेट करें, मैकेनिक से ही करें। ये सिर्फ इन्फॉर्मेशन के लिए आप वीडियो देख सकते हो, मुझे व्यू मिल जाएगा। और सब्सक्राइब करके जाए आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो। ये दोनों आपको देखना है कि लूज़ है कि नहीं, और किक की मदद से आपको ये टॉप डेड सेंटर पे लाने हैं। और इसके लिए ये देखिए, ये
LH कवर में जो ऊपर ये एलन की वाला जो बोल्ट होगा वो आपको खोल लेना है। तो ये देखिए, ये मैंने खोल लिया और यहाँ पे आपको मिलेगा टी मिलाऊंगा, टी लिखाऊंगा मैग्नेट पे, मतलब आपका जो पिस्टन है वो टॉप डेड सेंटर पे, TDC पोजीशन, कंप्रेशन स्ट्रोक। तो ये देखिए, ये टैपिक जो है वो लूज रहने चाहिए, मतलब दोनों हिलने चाहिए साइड प्ले में, मतलब दोनों भी बंद है, वॉल जो है वो दोनों बंद है। अगर वो हिल नहीं रहे, या मतलब वो टाइट है, मतलब वो दबे हुए हैं, मतलब वॉल जो है वो बंद है। तो ये फिलर गेज है, इसकी मदद से आपको टैपिड सेट करना है। आपके जो यूज़र मैनुअल है उसमें आपको टैपिड जो मिलीमीटर में वो मिल जाएंगे, कितने मिलीमीटर सेट करना है। ये रेंज की मदद से आपको जो नट है वो लूज़ करना है ऊपर का, और ऊपर एक चौकनी मतलब स्क्वायर शेप का जो एक रहेगा, वहाँ से आपको उंगली की मदद से आप किसी मदद से आप सेट कर सकते हो। और सेट होने के बाद आपको वो जो है पकड़ लेना है प्लायर की मदद से। अगर आपके पास टूल होगा तो बहुत अच्छी बात है। और आपको फिर रेंच की मदद से वो टाइट कर लेना है। और आपको एक बात बता दूं कि इसके सामने का वीडियो शूट नहीं हुआ, क्योंकि मेरे भाई ने वो वीडियो शूट ही नहीं किया, उसका ध्यान ही नहीं आया कि बटन दबाना है। तो ऐसा कुछ है, गाड़ी पूरी साइलेंट हो गई थी। तो मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।